तो हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो आज सुबह सुबह नींद में से उठने के बाद मैं फ्रेश होकर खाना खा लेता हूँ। खाना खा लेने के बाद जैसे मैं बाहर आया तो देखता हूँ कि बारिश पड़ रही थी और थोड़ी देर बाद बारिश रुक जाती। बारिश रुक जाने के बाद निजाम भाई का है सामान पैक कर ले रहे थे, कहीं को बोले तो ना गाँव को जा रहे थे। फिर निजाम भाई सामान पैक कर लेने के बाद निकल जाते। फिर मैं भी घर में आने के बाद थोड़ा बहुत आराम कर लेता हूँ। आज मेरे को बोर मार रहा था, कहीं को बोले तो आज मैं काम को नहीं गया था। काफी देर आराम करने के बाद जैसे मैं बाहर आया तो मेरे से सन्नी भाई मिलने आ गए थे। इन्हों बहुत दिनों के बाद मिलने आए, बल्कि इनके साथ थोड़ा मार्केट को चल गया। मार्केट को आने के बाद अपन अपने अनिल भाई से मिल लेते। अनिल भाई की कोतमीर पतनी की दुकान थी और उन्हें पैसे गिन रहे थे, तो फिर अपन थोड़ा बहुत टाइम पास कर लेते अनिल भाई के साथ। उतने में अपने भाई भी आ जाते मेरे से मिलने के लिए। भाई से मिल लेने के बाद फिर मैं घर को आ जाता हूँ। घर को आने के बाद क्या है, भूख लग रही थी बोल के खाना खा लेते। तो आज का अपना व्लॉग यहीं तक ही मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।